हेलो गाइस, वेलकम टू दिस चैनल। तो आज हम आपके लिए एक बहुत ज़बरदस्त कार लेके आए हैं। दिस इज़ गो स्प्रे यूनिवर्सल व्हील कार। ये है 3D लाइट्स के साथ। यहाँ पर देखें, कार तो चेक करें यार, क्या बात है। एक बेहतरीन कार है, ये मज़ा देगी। इसको हम करते हैं टेस्टिंग। सबसे पहले डाल लेते हैं इसके सेल्स। यहाँ पर डालेंगे 3 अदद सेल हम डाल लेते हैं। जी दोस्तों, सेल हमने डाल लिए। अब हम कर लें इसको रिकैप। ये होगी रिकैप। यहाँ पर डलेगा इसका पानी भी हम फटाफट से डाल लेते हैं। पानी भी हमने डाल लिया और इसको करते हैं बंद। और ये देखें कैसी लगी आपको। यहाँ से करते हैं इसको हम ऑन। जी दोस्तों, आपको गाड़ी कैसी लगी? अगर आपको गाड़ी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो का लाइक ज़रूर कर दें। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ। बाय बाय।